एक बच्चा आता है मेरे पास ये फोन लेकर, और ये फोन उसका नहीं उसके दोस्त का था। अब ये फोन उससे टूटा था तो कहने लगा अगर मेरे घर वालों को पता लगा तो मुझे बहुत मारेंगे, और मुझसे कहने लगा कि मैंने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बनाना तो पड़ेगा ही। फिर मैंने कहा क्या बढ़िया था गुरु। कहता भैया अभी मेरे पास तो पैसे नहीं है, पर मैं आपको थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठे करके जरूर दे दूंगा। फिर मैंने उससे पूछा क्या मैं तुम्हारी वीडियो बना सकता हूँ? कहता रहने दो भैया वरना घर वालों को पता लग गया तो बहुत लतियाएंगे। फिर भैया मैंने भी चुपचाप उसको फोन बनाकर दे दिया। अब आप मुझे कमेंट करके बताओ मुझे उससे पैसे लेने चाहिए या नहीं।